जैसे ही कीबोर्ड के ऊपर इस ग्लू को लगाकर हटाते हैं तो कीबोर्ड का सारा कचरा साफ हो जाता है। लेकिन यह वीडियो देखकर इस बंदे को जरा भी यकीन नहीं होता है और यह वीडियो रियल है या फेक इसे अपने घर पर ट्राई करने लगता है। सबसे पहले मार्केट से ऐसा ग्लू मंगा लेता है, उसके बाद अपने कीबोर्ड पर इस ग्लू को लगाने लगता है और ग्लू को अच्छी तरह से लगाने के बाद इसे कुछ समय के लिए छोड़ देता है, फिर वापस आकर इसे हटाने लगता है। तो क्या कीबोर्ड का कचरा साफ हो जाएगा? लेकिन उससे में दोस्तों ये वीडियो बिल्कुल ही फेक है। कीबोर्ड का कचरा साफ